राम राम जी। अले सा यहाँ पर बना दिया है गोरैया पक्षी के लिए बहुत ही बढ़िया वालो घर है। अले आप अपना हाथ उमड़ायो है सरकंडो या कुंचे की लकड़ी से बढ़िया सुंदर एकदम ऑर्गेनिक तरीके से बना दिया है। ये लियो सा है देख की बतायो देखा का शौक लगे।